आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। Define reflex arc. Draw a flow chart showing the sequence of event which occur during sneezing. हमें सबसे पहले रिफ्लेक्स आर्क को डिफाइन करना है, फिर एक फ्लो चार्ट ड्रॉ करना है जो कि स्नीजिंग को डिस्क्राइब करे। स्नीजिंग भी एक तरह का रिफ्लेक्स एक्शन है हमारी बॉडी में। सबसे पहले रिफ्लेक्स आर्क को डिफाइन करते हैं। व्हाट इज रिफ्लेक्स arc? So it is an pathway by which a reflex travel from stimulus to sensory organ या sensory neuron to motor neuron to reflex muscle movement। तो बेसिकली इसमें क्या है कि जो रिफ्लेक्स एक्शन है उसके अंदर जब न्यूरॉन के अंदर सिग्नल ट्रांसफर होता है तो उसका एक पर्टिकुलर पाथ है। इस पाथ को हम कहते हैं रिफ्लेक्स आर्क। फाइनली ये कहाँ जाता है? मसल के पास, जो किसकी तरह बिहेव करता है? इफेक्टर की तरह। मूवमेंट। सो मूवमेंट होती है किसकी? मसल्स की। नाउ अब हमें एक फ्लो चार्ट को ड्रॉ करना है। किसी भी रिफ्लेक्स आर्क के लिए एक फ्लो चार्ट है जो कि हमेशा वैलिड रहेगा, बट यहाँ पे स्पेसिफिकली हमें बात करनी है स्नीजिंग की, यानी कि उसमें कुछ एक्स्ट्रा लेबलिंग हो जाएंगी। कोई भी रिफ्लेक्स एक्शन है वो हमेशा स्टार्ट होगा सेंसरी ऑर्गन से, बट इस पर्टिकुलर केस में वो सेंसरी ऑर्गन है नेजल म्यूकोजा। हमें स्नीजिंग कब आती है? जब कोई इरिटेशन हो। कहाँ पे? नेजल म्यूकोजा में। नेजल म्यूकोजा से फिर एक सेंसरी न्यूरॉन जाएगा। कहाँ पे? ब्रेन में। ब्रेन में भी क्या होता है? प्रोसेसिंग होती है। जो सिग्नल आएगा सेंसरी न्यूरॉन से उस सिग्नल की प्रोसेसिंग होगी। ब्रेन में भी एक स्पेसिफिक जगह है जिसको हम कहते हैं लेटरल मेड्यूला। तो लेटरल मेड्यूला में इस मैसेज की प्रोसेसिंग होगी। लेटरल मेड्यूला से ये जाएगा मोटर न्यूरॉन की तरफ। मोटर न्यूरॉन। और मोटर न्यूरॉन से फाइनली जहाँ पे इस सिग्नल को इफेक्ट दिखाना है, यानी कि इफेक्टर के पास। इफेक्टर के पास क्या होता है? मसल कॉन्ट्रैक्शन। इस पर्टिकुलर केस में जो हमारा इफेक्टर है वो है फेरिंजियल, लैरिंजियल एंड रेस्पिरेटरी मसल्स। इन सभी मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से हमें स्नीजिंग होती है एंड दिस इज इफेक्टर। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।